जय हिंद साथियों, आप सभी के लिए अच्छा न्यूज़ लेके चला है। न्यूज़ ये है कि जो बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2023 का रिटन एग्जाम होता, तो उसका रिजल्ट डेट कब है और टाइपिंग डेट क्या है, इस रिलेटेड मेरे को जो इंटरनल से जो न्यूज़ मिला, तो मैं वही आप लोगों को बताएंगे। क्योंकि उन्होंने जो रिजल्ट डेट बताया था कि अगस्त का फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक आने का संभावना है। तो मान लो इसी वीक आ सकता है या नेक्स्ट वीक अथवा सेकेंड वीक भी आ सकता है रिजल्ट। और आपका टाइपिंग के बारे में पूछा, तो टाइपिंग के बारे में बोला कि टाइपिंग जो होगा वो अगस्त के थर्ड वीक या फोर्थ वीक से स्टार्ट हो जाएगा आपका टाइपिंग, ठीक है। और जिस भाई ने सोच रहा था कि पहले रिजल्ट आने दो फिर मैं टाइपिंग स्टार्ट करूँ, ठीक है, वो लोग भाई को बोलना चाहता हूँ कि आपको अगर अंदर से विश्वास है कि मेरा टाइपिंग में कल आ सकता है, ठीक है, तो आप अपना टाइपिंग अभी से करने तैयारी करो। टाइपिंग के लिए अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि इतना जल्द इतना कम समय में आप जो 35 वर्ड पर मिनट जो हिंदी पे इंग्लिश पे है वो नहीं निकल पाओगे, ठीक है। क्योंकि मैंने बहुत सारा हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के एग्जाम में देखा कि बहुत सारा कैंडिडेट होता है जो रिटन भी क्वालिफाई कर देते हैं, लेकिन टाइपिंग में बहुत सारा बंदा निकल जाता है, वहाँ से छाट देता है टाइपिंग में। क्योंकि टाइपिंग इस मिनिस्ट्रियल एग्जाम का टाइपिंग एक वाइटल पार्ट है, ठीक है ना। तो इसे क्लियर करने के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना पड़ेगा टाइपिंग के लिए, ठीक है। और तो रिजल्ट आपको नेक्स्ट वीक में आ रहा है या इसी वीक में आने वाला है, ठीक है। तो टाइपिंग करना स्टार्ट करो तुम लोग, ठीक है। और चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी के बहुत धन्यवाद, ठीक है। ठीक है, वीडियो यहाँ पे इन करते हैं। और जिन जिन भाई ने टाइपिंग स्पीड नहीं आ रहा है, ठीक है, वो उस भाई को या दोस्त को मैं बोलना चाहता हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। क्योंकि प्रैक्टिस के अलावा कुछ आपके पास नहीं है, ठीक है ना। अगर मान लो कि आपका नहीं हो पाया तो फिर से एक साल बर्बाद हो जाएगा। आपको क्या पता है नेक्स्ट ईयर क्या ये वैकेंसी मिनिस्ट्रियल का वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगा, ठीक है ना। फिर से तैयारी करो और करो। इससे बेहतर होगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा टाइपिंग करके मेरा जो टाइपिंग से स्किल टेस्ट है ये निकाल लूँ, ठीक है ना। ठीक है, इस वीडियो यहाँ पे इन करते हैं। जय हिंद।